दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि हमारे जो आईफोन में आवाज़ कम आती है उसको हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप लोग यूट्यूब पर या फिर आप लोग इंस्टाग्राम पर कोई भी रील्स वगैरह देखते हो तो वहाँ पर बहुत कम आवाज़ आती है। ठीक है, आवाज़ बहुत कम आपको सुनने को मिलती है, तो हम इसे कैसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों होता क्या है कि हमारे आईफोन के अंदर एक ट्रिक होती है, मतलब एक सेटिंग होती है जिसके जरिए हम लोग अपने आईफोन की आवाज़ को काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं, जो कि आपको पता नहीं होगी। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो को फुल वॉच करना। एंड आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आवाज़ बढ़ाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग के अंदर चले जाना है। तो जैसे हम लोग सेटिंग को ओपन करेंगे उसके बाद हमको स्क्रॉल करना है। एंड यहाँ पर हमको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड्स का। ठीक है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस पर हमको क्लिक कर देना है। तो जैसे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग सब में ऊपर देख सकते हो, सबसे ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा टून का। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो इतनी ही आवाज़ है मेरी अभी यहाँ पर, तो हमें इसको बढ़ानी है। ठीक है, आवाज़ को हमें बढ़ानी है, तो आवाज़ बढ़ाने के लिए हमको और स्क्रॉल करना है। एंड जैसे हम लोग सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वॉल्यूम लिमिट का। दोस्तों आवाज़ बढ़ाने के लिए हमको यहाँ पर क्लिक करना होगा। ठीक है, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। आप लोगों को यहाँ पर देखना है। ठीक है, मेरा यहाँ पर 60% पर सेट है मैक्सिमम लिमिट। आप लोग देख सकते हो 20% से हम लोग 90% तक रख सकते हैं, और अभी जो मेरा आवाज़ सेट था वो 60% पर था, तो इस चक्कर में मेरे आईफोन में आवाज़ बहुत कम आ रही थी। तो इसको मैं यहाँ पर पूरी की पूरी 90 कर देता हूँ। ठीक है, 90% करने के बाद मेरी जो आईफोन की आवाज़ थी वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। ठीक है, तो आप लोग भी इस तरीके से अपने आईफोन की आवाज़ बढ़ा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपके आईफोन में आवाज़ बढ़ जाती है तो आप लोग कमेंट में एस ज़रूर लिखना, अगर नहीं बढ़ती है तो आप लोग नो लिख देना। तो वीडियो को लाइक कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।